ग्रूट अपने लिए एक घर बनाता है, लेकिन एक बड़ी चिड़िया आकर उसके घर पर कब्जा कर लेती है। लेकिन ग्रूट उसका कर भी क्या सकता था। लेकिन तभी एक बड़ी चिड़िया आकर उसे उठा ले जाती है, जिससे ग्रूट का घर टूट जाता है, जिससे उसे गुस्सा आ जाता है। लेकिन तभी ग्रूट एक पत्थर हटाता है तो उसे एक बहुत ही छोटी प्रजाति के जीव दिखाई देते हैं। तो ग्रूट उन्हें परेशान करने लगता है। तो छोटी प्रजाति के लोग ग्रूट पर हमला करते हैं, लेकिन ग्रूट का कुछ नहीं होता और वो उनसे मजे लेने लगता है। लेकिन अब वो छोटे छोटे जीव ग्रूट पर एडवांस मशीनों से हमला करने लगते हैं। तो ग्रूट जमीन पर गिर जाता है, लेकिन तभी ग्रूट का एक पत्ता टूट जाता है। तो वो छोटे छोटे जीव उस पत्ते को खाने लगते हैं। तो ग्रूट जल्दी से जाकर एक पेड़ की टहनी ले आता है, लेकिन वो अनजाने में अपना पैर उन छोटे जीवों की कॉलोनी पर रख देता है। फिर ग्रूट वहां से भाग जाता है, लेकिन वो छोटे जीव अभी भी जिंदा होते हैं।